सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइए, जेड सर्च कीजिए, उसके बाद इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए बस। उसके बाद उस एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, 3 लाइन पर क्लिक कीजिए, उसके बाद वॉलपेपर्स या वीडियो वॉलपेपर्स के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद जो भी वॉलपेपर अच्छा लगे उस पर एक बार क्लिक कीजिए, वॉच ऐड के ऊपर क्लिक कीजिए, उसके बाद सेट वीडियो वॉलपेपर, उसके बाद होम स्क्रीन। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करके कमेंट में लिख दीजिए फुल जानकारी।